गाइस आप लोग कैसे हो। वेलकम टू अनदर वीडियो। तो गाइस आज मैं आप सब लोग को सिखाने वाला हूँ कि ये जो ट्रेन है ये पॉपी प्ले टाइम में वो आपको चालू कैसे करनी है। तो गाइस ये देखो, ये हमें बहुत सारे म्यूजिकल में हमारे से ग्रीन हैंड लेके आपको आना है और मैं आपको कोड बता देता हूँ और वही कोड है। देखो, सबसे पहले आपको ग्रीन हैंड इधर स्कैन करना होता है और फिर जब ये स्कैन हो जाता है इसके बाद ये अंदर जाना है आपको। और फिर सबसे पहले आपको गाइस मैंने गलत डाल दिया तो मैं फिर से कर रहा हूँ। तो गाइस देखो, सबसे पहले ये डॉग पहले आना चाहिए, फिर इसको रेड, फिर ये येलो, फिर ये ब्लू, फिर उसके बाद 1 2, फिर आपको इधर 4 और फिर 3। जैसे ही आप करोगे आपकी ट्रेन चल जाएगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। सब सपोर्ट करना प्लीज़ गाइस। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। बाय।